देखिए कटहल का सब्जी होने वाला है आज, कटहल का सब्जी। तो इसको अभी कटहल को काट रहा है, फिर दिखाएंगे। ये गाइस, ये अभी बॉयल हो चुका है कटहल को। अभी इसमें नमक सब कुछ जो जो डालना है सब कुछ डालेंगे अभी मम्मी। जीरा डाला है, अभी हल्दी डाल रहा है, लाल मिर्च, तेज पत्ता, और यहाँ पे है अदरक, लहसुन, प्याज और कच्चा मिर्ची, इसका पेस्ट। अभी इसमें थोड़ा सा तेल आ जाएगा, सरसों का तेल। कढ़ाई में भी आ गया है तेल। अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी डाल दिया है, छौंका लगा दिया है सब्जी को। बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है। ऐसा अगर कटहल का सब्जी हो जाए तो और कुछ नहीं चाहिए, मच्छी मांस कुछ नहीं चाहिए। बहुत अच्छा खुशबू आ रहा है। और यहाँ पे मम्मी बैठा है, मम्मी पका रहा है। अभी डाल दिया है। कितने टाइम रहेगा ऐसे, कितने टाइम रहेगा? 5 मिनट। अच्छा, 5 मिनट तक रहेगा। देखिए हो गया है। अभी लास्ट गरम मसाला बाकी है। गरम मसाला नहीं देगा तो कुछ नहीं। हाँ, बहुत अच्छा सेंट निकल रहा है। कब खाऊं खाऊं जैसा लग रहा है। ये देखो।